एवरीवन वेलकम बैक टू सरकारी नौकरी वाले बाबा। आई एम धनंजय। DSSB की पोस्ट कोड 44/21 जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट में टाइपिंग आपको किस तरीके से करनी है, क्या स्पीड आपकी होनी चाहिए जिससे आपका फाइनली टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई हो जाए। यहाँ पर आपको 3 से 4 महीने मिले तो हैं, लेकिन आप में से कई स्टूडेंट जो बिगनर होंगे, जो जिनकी स्पीड आपकी 10, 15, 20 बन रही होगी, आगे स्पीड नहीं बढ़ रही होगी, तो किस तरीके से स्पीड बढ़ाए, ये सारी चीज़ें आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ध्यान से और पूरा देखेगा, बहुत इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए रहने वाला है, क्योंकि अगर आप इस फेज तक पहुंचे हो तो आगे भी आपको किस तरीके से क्वालिफाई करना है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चैनल पर नए हो तो टेलीग्राम ग्रुप सरकारी नौकरी वाले बाबा जरूर ज्वाइन करो आने वाली अपडेट्स के लिए। बाकी कोई भी क्वेरी हो तो सरकारी नौकरी वाले बाबा इंस्टाग्राम पर सर्च करके पूछ सकते हो। अब फटाफट से आते हैं। तो यहाँ पर मैंने टोटल 4 पॉइंट्स बनाए हुए हैं। ये 4 पॉइंट्स कौन कौन से वो अभी मैं बता देता हूँ। देखिए, अभी आपको टाइपिंग करने के लिए सबसे पहली चीज़ आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब आप सभी कह रहे होंगे यार प्रैक्टिस तो मुझे भी बताइए, इसमें क्या नया है। देखो, प्रैक्टिस का मतलब क्या होता है कि अभी आपको उंगलियों को ये चीज़ सिखानी है कि कीबोर्ड में कौन सी की कहाँ है, कौन सी की कहाँ नहीं है। ठीक है, क्योंकि दिमाग क्या होता है ना, अगर आप दिमाग में सोचना स्टार्ट करोगे तो आप कभी टाइपिंग नहीं कर पाओगे। तो आपको उंगलियों को ये चीज़ सिखानी है। तो ये चीज़ सिखाने के लिए आपको जितना हो सकता है उतना प्रैक्टिस की ज़रूरत है। लेकिन कितना प्रैक्टिस आपको करना चाहिए, तो मिनिमम डेली, दिन में आपको डेली 4 घंटे आप सभी को टाइपिंग में देने। किस किस तरीके से देने हैं, टाइपिंग करने बैठो और बुक से आपको टाइपिंग करनी है। क्यों? क्योंकि जब आप देख के टाइपिंग करते हो ना, तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है। जब आप देख के टाइप करने लगते हो नीचे से, तो कंप्यूटर में देख के बहुत आसानी से आप टाइप कर लोगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जब 45 मिनट आप टाइप करो, 15 मिनट का रेस्ट लो, घूमो टहलो, पानी पियो, फिर 45 मिनट बैठो, फिर 15 मिनट रेस्ट करो। इस तरीके से आपको 4 बार आपको टाइपिंग करनी है। मिनिमम 4 घंटे आपको डेली दिन में देने, अगर आपको टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करना है। जैसे आप 4 घंटे दो लोगे, उसके लगभग 1 या 2 घंटे बाद आराम से आपको रिलैक्स होना है। फिर दोबारा से आपको बैठना है और आपको टाइपिंग टेस्ट करना है। दोबारा बैठो, 10-10 मिनट के आप 2 वो लगाओ। ठीक है, 2 वो लगाओ और दोनों में आप जब टाइपिंग करोगे तो ये देखो कि मेरी एक्यूरेसी कितनी है और मेरी जो नेट स्पीड है वो कितनी आ रही है। 2 चीज़ बस आपको देखनी है। उनको देख लिया और एक चार्ट बना लो लंबा लंबा, और उसमें क्या करो, डेली जो 2 सेट आप लगा रहे हो उनकी स्पीड और एक्यूरेसी वहां पे लिख दो, दोनों की लिख दो। ठीक है, हो गया। फिर नेक्स्ट डे बैठो, सेम इसी तरीके से करो। जैसे ही आप 10 दिन का आप चार्ट बनाना, 10 दिन जैसे ही आप होंगे तो 10 दिन बाद आपको इंप्रूवमेंट दिखाई देगा। और यही चीज है टाइपिंग टेस्ट की। मैं आपको बता रहा हूं कि जब मेरा जूनियर इलाहाबाद हाईकोर्ट जूनियर असिस्टेंट का मेरा टाइपिंग टेस्ट था, और उस टाइम पे इंग्लिश और हिंदी दोनों की टाइपिंग चाहिए थी, और दोनों वहां पे मेरे को करनी। तो आप सोचो कि अभी तो आपको एक ही करनी, लेकिन यहाँ पे दोनों मेरे को करनी थी। तो मैंने क्या किया, मैं डेली दिन में लगभग 10 से 11 घंटे मैं टाइपिंग के लिए बैठता था। और जब तक मेरा एग्जाम नहीं हुआ, जैसे मेरी डेट आई थी, लगभग 1 महीने तक मैं 10 से 11 घंटे डेली बैठा था और डेली मैं टेस्ट लगाता था, और उसके बाद मैं स्पीड अपनी चेक करता था। और फाइनली जब मैं देखता था कि हर बार मैं जब भी मैं टाइप करता हूँ मेरी स्पीड कुछ ना कुछ बढ़ जाती थी, एक्यूरेसी कई बार कम होती थी। फिर बाद में मैंने एक्यूरेसी पे फोकस किया और एक्यूरेसी फिर 100% आ गई। और जब मैं टाइपिंग टेस्ट देने गया, इंग्लिश में मेरी 45 वर्ड पर मिनट थी और हिंदी में भी मेरी 45 वर्ड पर मिनट थी, क्योंकि हिंदी में काफ़ी दिन से कर रहा था, मैं ऑलरेडी की स्टेनो हूँ। तो इस तरीके से मेरी जो स्पीड थी, तो ऐसे ही आपको भी स्पीड बढ़ा के रखनी है। साथ ही प्रेशर किस तरीके से हैंडल करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये पॉइंट तो पहला बार हो गया। दूसरा पॉइंट ये था कि भाई आपको स्पीड चेक करना है। ठीक है, तीसरा पॉइंट मैंने आपको बताया कि 10 दिन में आपको ये पूरा चार्ट बना लेना है, और 10 दिन में आपको ये देखना है, डेली आपको लिखना है कि 2 टाइपिंग टेस्ट में कितना कितना स्पीड रहा। लेकिन ईमानदारी से 4 घंटे आपको डेली टाइपिंग टेस्ट करना है। ठीक है, तो 10 दिन बाद आपको ये पूरा मेंटेन करना है। 10 दिन बाद रिजल्ट देखना है कि आपका इंप्रूवमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। 100% होगा, ये मेरा खुद का पूरा एक एक्सपीरियंस है। ठीक है, और चौथी चीज़ ये है कि आपको उसके साथ साथ एकांत में, ऐसा नहीं कि नहीं यार टाइपिंग सबके साथ बैठो, एकांत में बैठ के आपको टाइप करना है। ठीक है, अगर शोर वगैरह भी हो रहा है तो आप हट जाओ, नहीं तो अगर नहीं भी हो सकता है तो फिर आप टाइपिंग करो, फिर उसी माहौल में आप करने की कोशिश करो। ठीक है, लेकिन इतना आपको करना ही करना है अगर आपको टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करना है। ठीक है, बाकी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते रहो, बाकी और भी वीडियो आपको इस पर मिलती रहे।